सेकंड। गजब बेइज्जती है। हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। खाओ माँ कसम। कैसा लगा मेरा मजाक? दारू नहीं रे बाबा, दवाई है। मौसम तो ऐसा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन हो रहा है। ओह गॉड, एक बार दिला दे। हम करते हैं प्रबंध, आप चिंता मत करिए। तो करना। चलो। अबे तू है कौन तू? खेलेगा फ्री फायर। कौन है बे तू? बैगन। भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई? ये कहाँ फंस गया भाई मैं? सही खेल गया बेंच।